यही है वो रेलवे ट्रैक जहां पर वो हादसा हुआ। लेकिन थोड़ा भाई साहब जगह दीजिएगा, ये दूसरा रेलवे ट्रैक देख रहे हैं आप। इस दूसरे रेलवे ट्रैक से ट्रेन गुजरी, कुछ नहीं हुआ। इससे जब ट्रेन गुजरी तो लाशें बिछ गईं। ऐसा लग रहा था जैसे लाशें आ रही हैं। मैं अपने कैमरामैन को बोलूंगा वहीं रुकें और जरा टर्न अराउंड करें। मैं आपको दिखाना चाहूंगा, इस तरफ जरा देखें। यहां पर लोगों के जूते पड़े हुए हैं, कपड़े पड़े हुए हैं, सामान पड़ा हुआ है। रेलवे ट्रैक की हालत मैंने आपको नहीं दिखाई और कभी दिखाऊंगा भी नहीं, क्योंकि वो जो तस्वीरें हैं विचलित कर सकती हैं। ये लोगों की चप्पलें पड़ी हुई हैं यहां पर लोगों का सामान पड़ा हुआ है और चप्पलें पड़ी हुई हैं, जूते पड़े हुए हैं। इन जूते और चप्पलों को लेने के लिए कोई नहीं आएगा अब। क्यों? क्योंकि जो जिनकी थी वो तो अब है ही नहीं। हैरान करने वाली ये तस्वीर आई है अमृतसर में। पार्क के इस तरफ नवजोत जी बैठी हुई हैं और उनको बताया जाता है, ऐसा बताया गया कि देखिए आपको देखने के लिए कितने सारे लोग आए हुए हैं। 5000 बम लगाए हैं, 5000 की संख्या में लोग हैं। किसको पता था कि ऐसा हो जाएगा? और क्या हुआ? 20 दिन पहले इसी ट्रैक से 20 दिन पहले ट्रेन गुजरी थी, लेकिन तब सरकारी कर्मचारी काम कर रहे थे, ट्रेन धीरे हो गई थी। अभी कहां थे वो कर्मचारी? अभी तो आम इंसान था जिसकी कोई कीमत नहीं है। ये साफ होता दिखाई देता है। ये रेलवे ट्रैक एक सबक सिखाता है। और अगर वो कहते हैं कि इसमें गैर कानूनी है ट्रैक पर खड़ा होना, तो हम भी कहते हैं हां ठीक है, लेकिन जरा इतना बता दीजिए कि क्या वो ड्राइवर गलत नहीं था?